देखिए आज हमारे यहाँ बहुत बारिश हुई है। ये देखिए छत पर पानी भरा हुआ है और मोमो गीले में आती नहीं है, लेकिन मैं उसको ज़बरदस्ती लेकर छत पर आई हूँ जिससे वो यहाँ फ्रेश हो जाएगी। ये देखिए मोमो, देखो आपकी वीडियो बन रही है। मोमो देखिए वीडियो बन रही है मोमो की। आज संडे है, क्यों मोमो? संडे को मोमो को टाइम देना बनता है। ये देखिए ये भी फ्रेश होगी एकदम।